इस सेंटेंस को फ्यूचर टेंस में बदलो। चलो भाई। ठीक है सर। मैं तुम्हें मारूंगा। अरे ओ हाथ लगा के दिखा दे, मिनट में फील्डिंग सेट कर दूंगा। कहीं हल्के में ले रहा हो बेटा, मैं तुम्हारा टीचर हूँ, ऐसे नहीं बोलते हैं। सॉरी बोलो मुझे। सॉरी सर, आपको पता है मेरे दादा ने आज तक किसी को सॉरी नहीं बोला। मगर क्यों? क्यों? हाँ। क्योंकि उनको इंग्लिश नहीं आती। तो कुछ और ही समझ रहा था। कल अपने पापा को बुला के लाना। क्या काम करते हैं तुम्हारे पापा? सर, लॉरेंस बिश्नोई की गैंग में शूटर है।